मैं वेलकम करता हूँ गाइस टेक डेवलप सक्सेस यूट्यूब चैनल में। नाम मत भूलिएगा दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर इसे सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों आज थंबनेल देखकर आप समझ गए होंगे कि मैं आज किस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। मैं करने वाला हूँ अनबॉक्सिंग मिनी कॉलर माइक की। देखिए आज का एपिसोड बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारा माइक। दोस्तों और कुछ तो नहीं है दोस्तों, बस इसके अलावा और कुछ नहीं है, खाली है पूरा ये। देखिए तो साइड में रख देते हैं। तो ये रहा हमारा मिनी माइक। देखो बॉक्स काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ आया है यार। ठीक है दोस्तों, आपको अगर आप यूट्यूबर है या यूट्यूब में आपने नया यूट्यूब चैनल बनाया है या आप यूट्यूब में भी नए हैं तो मैं तो आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप इसी माइक का इस्तेमाल करें। और देखो मैं कोई अच्छा यूट्यूबर नहीं हूँ यार, लेकिन फिर भी मुझे जितनी नॉलेज है मैं आप तक पहुँचाता हूँ यार। तो ज़रूर यार इस चैनल को लाइक ज़रूर कर देना यार। देखो ये कॉलर को लगाने के लिए है, ये अटैच करके इसको लगाया जाता है। और ये देखिए इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये दरअसल माइक है। तो इसको ये नॉइज़ फिल्ट्रेशन करता है। अच्छा माइक है यार, काफ़ी बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी और अच्छा माइक है। देखो इसकी ये ऑडियो जैक स्टील क्वालिटी का है। अच्छा यार, काफ़ी वायर भी बड़ी है, मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा है। इसकी पैकिंग भी यार मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी आज यार। तो चलिए दोस्तों, इसको करेंगे हम एंड्रॉयड फ़ोन से कनेक्ट। देखिए मेरे पास ये ऑनर 7S का हेडफोन है, इसकी मोबाइल फ़ोन है। इसकी भी अनबॉक्सिंग मैंने दी है वीडियो में, आई बटन में मैं इसकी लिंक दे दूँगा, आपने उसे देख लेना। देखिए हम इसको करते हैं एंड्रॉयड फ़ोन से कनेक्ट। देखिए दोस्तों, दिखा रहा है कनेक्ट हो चुका है। देखते हैं इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है, किस तरीके से काम करता है। फाइनली दोस्तों हमने इसको कनेक्ट कर दिया है। अब ये जो आप सुन रहे हैं वॉइस, तो ये मोबाइल की आ रही है। अब हम इसे चेक करेंगे कि माइक की आवाज़ कैसी है, कैसे इसकी क्वालिटी है। हेलो टेक डेवलप सक्सेस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है दोस्तों, अगली नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।